दोस्तों आप लोग सब कैसे हो। आशा करता हूं सब लोग एकदम बढ़िया होंगे। तो आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे MIUI 13 अपडेट के बारे में। देखिए दोस्तों, बहुत सारा ऐसा डिवाइस है जिसमें कि MIUI 13 अपडेट के बाद साउंड नहीं आ रहा है, मतलब वॉल्यूम का प्रॉब्लम आ रहा है। ज्यादा से ज्यादा पोको मोबाइल में आ रहा है और रेडमी का भी बहुत सारा मोबाइल में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है कि MIUI 13 जो है, मतलब एंड्रॉइड 12 जो अपडेट है, अपडेट करने के बाद बहुत सारा ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। सबसे ज्यादा तो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, सेकंड में किसी किसी का कैमरा भी ओपन नहीं होता है। अगर आपका ऐसा हो रहा है तो क्या आप इसको ठीक कर सकते हो? दोस्तों हाँ, जरूर इसको ठीक कर सकते हो। अगर आपको जानना है कैसे ठीक करना है तो वीडियो को आखिरी तक देखो, और अगर वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये है पोको X3 और ये है रेडमी 10। देखिए मैं इसमें अपडेट कर रहा हूं और अपडेट मैं दिखाता हूं आपको, और मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, ये जो है MI 13 का अपडेट चल रहा है। अगर आपको दिख रहा है, क्योंकि उल्टा आएगा मैं जानता हूं, अभी जो है अपडेट चल रहा है। क्या आपको अपडेट करना चाहिए? MI 13 जो है अपडेट करना चाहिए, MIUI 13 क्या अपडेट करना चाहिए? देखिए दोस्तों, मैं कहूंगा कि 100% अपडेट करना चाहिए, लेकिन स्टेबल अपडेट करना चाहिए। क्योंकि अगर आपका जो है ट्रायल वर्जन आ रहा है तो आप इसको छोड़ दो, आप थोड़ा दिन इंतजार कर लो, उसके बाद जब आपके पास स्टेबल अपडेट आएगा तो आप अपडेट कर लेना। क्योंकि देखिए स्टेबल अपडेट में जो बग आ रहा है ना, ये जो प्रॉब्लम आ रहा है साउंड का प्रॉब्लम, वो नहीं आएगा, वो फिक्स होके आएगा। लेकिन ये जो है अभी अभी स्टेबल अपडेट इसमें आया है, तो स्टेबल अपडेट में भी बहुत सारा लोगों का देखा गया है कि ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। तो देखिए दोस्तों, अगर आपने अपडेट कर लिया, MIUI 13 का अपडेट कर चुके हो और करने के बाद ऐसा प्रॉब्लम आ चुका है, आप में साउंड प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपको मैं एक बात बताऊंगा कि इसमें एक एक्स्ट्रा सेटिंग जुड़ जाता है। मैं आपको दिखाऊंगा वो सेटिंग कहां पे है। सेटिंग में जाना है, मैं आपको दिखा रहा हूं, आराम से आप देख लीजिए। सेटिंग में जाना है और ये देखिए मैंने सेटिंग खोल लिया। सेटिंग में मैं आपको नीचे दिखाऊंगा, देखते रहिए। उधर सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद इधर आपको जाना है कहां ना, साउंड एंड वाइब्रेशन में। इधर आपको दिख रहा होगा मीडिया और रिंगटोन और अलार्म, ये तीनों साउंड जो है आपको ऑन कर देना है। ऑन नहीं करोगे तो नहीं होगा। और एक नीचे मोड है साइलेंट मोड और साइलेंट मीडिया साइलेंट मोड, ये अगर ऑन हो गया होगा तो आपका जो है साउंड नहीं आ रहा होगा। ये जो ऑप्शन है ना, जब MI 13 अपडेट करते हो तभी जो है ये आ जाता है। तो आपको ये चीज ध्यान रखना है, अगर ऑन हो चुका है इसको बंद कर देना है। उसके बाद अगर आपका मोबाइल ठीक नहीं होता है तो आपको सॉफ्टवेयर डाउनग्रेड करना पड़ेगा। सॉफ्टवेयर डाउनग्रेड करने के लिए आप अपना खुद से नहीं कर सकते हो, कोई रिपेयरिंग शॉप में जाके आप उसको देना पड़ेगा और बोलना पड़ेगा मेरा जो है अपडेट के बाद ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो मेरा सॉफ्टवेयर जो है डाउनग्रेड कर दो। मतलब आपने जो MIUI 13 अपडेट किया था उसका बैक वर्जन, मतलब MIUI 12 जो है आपको फिर कर लेना है, आप 13 को निकाल देना है। वही करने से आपका मोबाइल जो है प्रॉब्लम है ठीक हो जाएगा और आपको दूसरा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों यही होता है। अगर एक चांस आप ले सकते हो, अगर आप अपना मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करके, मतलब रीसेट करके देख सकते हो, या तो हार्ड रीसेट करके देख सकते हो। अगर हो जाता है तब तो ठीक है, अगर नहीं होता है तब आपको जाके कोई भी सॉफ्टवेयर में, मतलब कोई भी रिपेयरिंग शॉप में आपका सॉफ्टवेयर को डाउनग्रेड करना पड़ेगा। जब डाउनग्रेड कर लोगे तो आपका मोबाइल परफेक्टली ठीक हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग का दोस्त लोग के साथ शेयर करना। और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का आइकन को ऑल में प्रेस कर लेना, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास तुरंत ही नोटिफिकेशन आएगा और आप जो है लेटेस्ट वीडियो देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।